अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। HQ इलेक्ट्रिक में खुशामदीद। आज फिर एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। आज हम इस वीडियो में बताने वाले हैं कि स्टैंड फ़ैन के जो पर होते हैं वो अगर टेढ़े हो जाएं, हवा ना दें या पंखा बबलिंग करे तो उसे कैसे ठीक किया जा सकता है। अगर आपने अभी तक हमारा YouTube चैनल HQ इलेक्ट्रिक को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहले हम पंखे को चलाकर चेक करेंगे आया कि ये क्या मसला कर रहा है, उसके बाद हम फिर पंखे को ठीक करेंगे। देखा दोस्तों, ये बहुत ही ज़्यादा वाइब्रेशन कर रहा है, वाइब्रेट कर रहा है। तो इसकी वाइब्रेट का मसला जो है ये इसीलिए है कि इसके पर जो हैं वो टेढ़े हैं। अब इसको बंद करके हम चेक करेंगे। इसके इस जंगले को हम खोल लेंगे। इस पेचकस की मदद से हम एक एक पर को चेक करेंगे। जो पर हमारे टेढ़े हुए, हमने सारे परों को एक लेवल में बराबर करना है। पहले हम इस पर की लेवल करते हैं। इस तरह हमने इस तरह ये निशानी रखकर एक एक पर को सीधा करना है। देखा दोस्तों, सारे परों का साइज जो है वो बराबर हो गया। अब हम इसको चलाते हैं, चलाकर चेक करते हैं आया कि कोई फर्क पड़ा है या नहीं। अब इसका हम आगे जाला लगाकर फिर एक दफा चेक करते हैं। अभी इसको चलाएंगे, चला के चेक करेंगे आया कि ये ठीक हुआ या नहीं। दोस्तों, ये बिल्कुल ठीक हो गया। अभी ये वाइब्रेशन नहीं कर रहा। अगर आज की हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक, कमेंट और शेयर लाजमी कीजिएगा। अगर अभी तक आपने हमारा YouTube चैनल HQ इलेक्ट्रिक को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके। अल्लाह हाफिज़।